किस देश का प्लेयर सबसे कम दिल तोड़कर कीलों को ठोक लेगा? अफगानिस्तान। सबसे ज्यादा ठोकता है, देखिए आप। नेपाल हार गया नेपाल। नेपाल की बारी है, देखिए ये भी देखते हैं क्या कब करता है। ये भी देखा, हार गया। पाकिस्तान। अब पाकिस्तान की बारी है, देखिए आप लोग। पाकिस्तान भी हार गया। मुझे लगता है इंडिया की लड़की सबसे कम दिल तोड़कर इन कीलों को ठोक लेगी, लेकिन उसे देखने से पहले पैसे वालों को तो सभी लाइक करते हैं। अगर आप भी मेरी तरह अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव मम्मी लिखो। आज देखता हूँ कौन कौन अपनी माँ से सच्चा प्यार करता है। आखिर में सच में इंडिया की लड़की सबसे कम दिल तोड़कर इन कीलों को ठोक देती है। ज्यादा जीत गई।